गुड मॉर्निंग। आज हम साइक्लिन एंड साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेज, इट इज आल्सो कॉल्ड एज सेल साइकिल इंजन के संबंध में बात करेंगे, जो कि मेरे प्रीवियस लेक्चर सेल साइकिल्स एंड इट्स रेगुलेशन के सब टॉपिक के अंतर्गत है। द टॉपिक सेल साइकिल्स एंड इंजन मे बी डिवाइडेड इंटू फोर पॉइंट्स: इंट्रोडक्शन, इन विच डिस्कवरी, सीडीकेस दैट इज साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेज, टाइप्स ऑफ साइक्लिन्स, दीज आर माइटोटिक साइक्लिन्स, एस फेज सिंथेटिक साइक्लिन एंड G1 साइक्लिन दैट इज ग्रोथ फेज साइक्लिन। Now first introduction: the cell cycle is closely regulated by cyclins, which control cell progression by activating cyclin dependent kinase enzymes. Cyclin dependent kinases are the families of protein kinases first discovered for their role in regulating the cell cycle. They are also involved in regulating transcription, messenger RNA processing and the differentiation of nerve cells. इस प्रकार cyclin dependent kinases protein kinases की family है, जिन्हें प्रथम खोज अनुसार कोशिकीय चक्र को रेगुलेट करने में मुख्य भूमिका निभाते हैं। ये अनुलेखन को नियमन करते हैं, मैसेंजर आरएनए की क्रियाविधि को नियंत्रित करते हैं एवं नर्व सेल्स की कोशिका विभेदन को नियंत्रित करते हैं। दे आर प्रेजेंट इन ऑल नोन यूकेरियोट्स and their regulatory function in the cell cycle has been evolutionary conserved. ये मुख्य रूप से सभी प्रकार की यूकेरियोट्स में पाए जाते हैं और सेल साइकिल के फंक्शन को रेगुलेट करते हैं। CDKs are relatively small proteins with molecular weight ranging from 34 to 40 kilo Dalton and contain little more than the kinase domain. A CDK bind a regulatory protein called a cyclin. Without cyclin, CDK has little kinase activity. इस प्रकार CDK का cyclin के साथ में संयोग जुड़ा होना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि एक सीडीके रेगुलेटरी प्रोटीन जिसे साइक्लिन कहते हैं उससे बंधा हुआ होता है। बिना साइक्लिन के सीडीके हैज लिटिल काइनेस एक्टिविटी, ओनली द साइक्लिन सीडीके कॉम्प्लेक्स इज एन एक्टिव काइनेस। केवल साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेस कॉम्प्लेक्स एक सक्रिय प्रकार का काइनेस है। सीडीके फॉस्फोलेट their substrates on serines and threonines, so they are serine threonine kinases. जब CDKs phosphorylate होकर serine and serine kinase के साथ में संयुक्त होते हैं तो ये serine threonine kinases कहलाते हैं। Now example of tertiary structure of human CDK2 determined by X-ray crystallography CDK is composed of two lobes, a smaller amino terminal lobe that is composed primarily of beta sheet and the PS3 helix
as shown in figure, and a large carboxyl terminal lock that is primarily made up of alpha helix. The ATP substrate is shown as a ball and stick model, as shown in figure, located deep within the active site, cleft between the two lobes. The phosphates are oriented outside towards the mouth of the cleft, which is blocked in this structure by the T loop, as shown in figure. There are three types of cyclins present: mitotic cyclins, S phase cyclins, and G1 cyclins. Now, on the basis of results of studies on yeast, fruit fly, frog, and mammals, it has now been established that the cell cycle is majority of eukaryotes, governed by two major types of proteins, that is CDKs, cyclin dependent kinases, and cyclins. These kinases play a major role in the two checkpoints, both before entry into and during mitosis. The most prominent mitotic kinases is the CDK first, which is the founding member of the CDK family of cell cycle regulators. Mitosis begins and ends with the activity of CDK first and its binding partner cyclin B1. Proper control of CDK first or cyclin B1 activity is absolutely essential for appropriate cell cycle progression and exit. Scientists Masui and Smith separately identified a complex, later termed the maturation promoting factor. This named due to its ability to induce metaphase when introduced in Genopus oocytes. Maturation promoting factor was found to consist of CDK first and cyclin B1. इस प्रकार अधिकांश एनिमल्स में सेल साइकिल मुख्य रूप से प्रोटीन्स द्वारा नियंत्रित होते हैं. दो मुख्य प्रकार के प्रोटीन्स द्वारा नियंत्रित होते हैं, अर्थात सीडीकेस, साइक्लिन निर्भर काइनेजेस और साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेजेस, एंड साइक्लिन. साइक्लिन का नाम इनकी प्रचुरता कोशिका चक्र के द्वारा भिन्न होने के कारण दी जाती है. सीडीके साइक्लिन के साथ जुड़कर सीडीके साइक्लिन कॉम्प्लेक्स का निर्माण करता है. सीडीके साइक्लिन कॉम्प्लेक्स का सेल डिवीजन में विशेष योगदान होता है, इसलिए इस कॉम्प्लेक्स को सेल साइकिल इंजन भी कहा जाता है. सीडीके वह साइक्लिन दोनों में से एक या एक से अधिक अमीनो एसिड्स, फॉर एग्जांपल थ्रियोनिन या टायरोसिन पाए जाते हैं, जिनका फॉस्फोरिलीकरण तथा डीफॉस्फोरिलीकरण होता है. साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेजेस आर ऑफ सो मेनी टाइप्स, सीडीके फर्स्ट टू सीडीके सेवन. सीडीके फर्स्ट एंड सीडीके टू प्रेजेंट इन मेजोरिटी ऑफ एनिमल्स, वेयर एज सीडीके फर्स्ट सीडीके
सेकेंड सीडी के थर्ड एंड सीडी के फोर्थ एज वेल एज सीडी के सिक्स्थ प्रेजेंट इन मैमल्स. सिमिलरली देर आर थ्री टाइप्स ऑफ साइक्लिन प्रेजेंट. फर्स्ट माइटोटिक साइक्लिन्स, जो कि मेटाफेज स्टेज में पाए जाते हैं. सेकेंड एस फेज साइक्लिन्स, जो कि एस फेज डीएनए सिंथेटिक फेज में पाए जाते हैं. तथा जी वन साइक्लिन, जो कि जी वन फेज अर्थात ग्रोथ फेज में पाए जाते हैं. मैमल्स में सी डी ई एंड एफ साइक्लिन प्रेजेंट होते हैं, जो कि जीवन फेज के दौरान उपस्थित होते हैं. माइटोटिक साइक्लिन में फॉर एग्जांपल साइक्लिन बी प्रेजेंट होता है. एस फेज साइक्लिन, जिसमें साइक्लिन ए उपस्थित होता है. एंड जीवन साइक्लिन, जिसमें साइक्लिन सी डी ई एंड एफ इन वर्टिब्रेट्स में सम्मिलित होते हैं. एनिमल्स में कम से कम दो डिफरेंट सीडी के प्रोटीन्स की आवश्यकता होती है. इनमें से प्रत्येक G1 एंड G2 फेज के लिए आवश्यक होता है. एस फेज साइक्लिन कॉम्प्लेक्स के द्वारा प्रेरित होता है, जबकि एम फेज साइक्लिन फॉर एग्जांपल ए एंड बी टाइप के सीडी के फर्स्ट कॉम्प्लेक्स के द्वारा प्रेरित होते हैं. मैमल्स में डिफरेंट इन्फेक्शंस के लिए स्पेशलाइज्ड एक्स्ट्रा काइनेजेस फॉर एग्जांपल सीडी के फोर एंड सीडी के सिक्स पाए जाते हैं. थैंक्स.